इंशाअल्लाह। लो जी मुअज्जिन बनाने ग्रामी समाज समाज पहला राउंड मुकम्मल होया, दूसरा राउंड मेजबान क्लब अपना आड़ी ग्राउंड दौड़ेगा, उसके बाद मुकम्मल सिर्फ होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शायद भाई मोहम्मदी रजी और सुल्तानिया मोहम्मद क्लब दरबार हक मौजूद है। 7 और 8 है इंशाअल्लाह। लो जी मुअज्जिन बनाने ग्रामी समाज समाज पहला राउंड मुकम्मल होया, दूसरा राउंड मेजबान क्लब अपना आड़ी ग्राउंड दौड़ेगा, उसके बाद साहबजादा साहब की आमद घोड़ा हॉट लाइन साहबजादा सुल्तान मोहम्मद सफदर अली साहब दरबार Farrier-Hoof मिसके सवाल नंबर 2 हाजी माता सवार अब्बास लक चढ़ 200 साहबजादा साहब की आमद घोड़ा हॉट लाइन साहबजादा सुल्तान मोहम्मद सफदर फतेह मोहम्मद साहब आप दरबार हक मौजूद है। साहबजादा सुल्तान फतेह मोहम्मद साहब दरबार हक मौजूद है जी। बिस्मिल्लाह जी आए साहबजादा सुल्तान फतेह मोहम्मद साहब दरबार हक बाहू उस्ताद रफीउल्लाह मोहम्मद अली वाला डिस्ट्रिक्ट सरगोदा खड़ा लकी उस्ताद रफीउल्लाह मोहम्मद अली वाला डिस्ट्रिक्ट सरगोदा घोड़ा शहजादा। हाँ सवाल आ गया जी भाई कलाम का नाम सवाल का नाम कमेंट्री शॉट फाइनल कर रहे जी। राणा सरफराज खान पीर महाजर टोमा घोड़ा शहजादा प्रेस क्लब तो लम्बा है साफियत का बहुत शुक्रिया सीनियर साहबी राणा सरफराज पीर महाजर टोमा घोड़ा शहजादा आईडी मामदी टाइम आ गए। चार नंबर चौधरी रिजवान नदीम गुज्जर पीर महल घोड़ा मुश्का घोड़ा शहजादा। मिसके सवार नंबर 2 मोर्सै फरमान काठिया फरीद के काठिए जी घोड़ा अनमोल मार हजरत शमान जरौला मिसके सवार नंबर 2 मोर्सै फरमान मार सुमन है लक घोड़ा गाजी जरा मलिक अली कमो से मलिक जवेद कमा कमो अली कमो से सरमत लगामान सादा सुल्तान मोहम्मद अली साहब तशरीफ आली ते खुश आमदीद 1000 सदाई मां सुमन है लक घोड़ा गाजी जरा